नमस्कार, जेपीडीज किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मटर की कचौरी। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कटोरी मैदा, 1 कटोरी दरदरा पिसा हुआ हरा मटर, आधा इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक, 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चीनी, 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच हम इसे भिगोने में डालेंगे नमक, और आधा चम्मच इसमें डालेंगे। आप नमक अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं। 1 चम्मच सौंफ पाउडर, 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और हरी धनिया और तेल। कचौरियाँ बनाने के लिए आटा बना लेते हैं। थोड़ा नमक, थोड़ा बेकिंग सोडा और 4 चम्मच ऑयल डालेंगे। अब हम इस आटे को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर चपाती जैसा मुलायम आटा तैयार कर लेंगे और 15 से 20 मिनट के लिए इसे ढक देंगे। अब हम मटर की स्टफिंग बनाएंगे। अब हम तेल में हरी मिर्च, अदरक, हल्दी, सौंफ पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मटर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, आधा चम्मच नमक, धनिया, और थोड़ी चीनी। अब हमें इसे 5 मिनट तक मिक्स करना है। स्टफिंग बन गई है। देखिए, अब हम थोड़ा आटा ले लेंगे। इसे हाथों की मदद से बीच में गोलाकार करते हुए मटर की स्टफिंग भरेंगे। ऐसे हमें बीच में जगह बना लेनी है स्टफिंग डालने के लिए। कचौरी को अच्छा सा बंद कर देंगे ताकि स्टफिंग बाहर ना आए। जैसे हम मोदक में स्टफिंग भरते हैं उसी तरह से ये स्टफिंग हमें भरनी है और चारों तरफ से कचौरी को बंद कर देना है और पूरी जितना छोटा सा बेल लेना है। आप कचौरियाँ चाहे तो साइज में छोटी बना सकते हैं या बड़ी बना सकते हैं। पूरियाँ बनाते हैं वैसे ही थोड़ा बेल लेंगे। मैंने ये बेल ली है। अब हम कचौरियों को डीप फ्राई करेंगे। तेल गरम हुआ है कि अच्छे से चेक कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। हमें ज्यादा तेल गरम नहीं चाहिए। इन्हें कम गैस पर ही फ्राई करना है। इन्हें फ्राई होने में थोड़ा वक्त लगता है। दोनों तरफ से अच्छे ब्राउन होने तक हमें इन्हें फ्राई करना है। देखिए, हमारी कचौरियाँ बहुत अच्छे से बन गई है, अच्छे से फूल गई है।
ब्राउन कलर भी आ गया है। हमारी कचौरियाँ बन गई है। कचौरियाँ बहुत ही खस्ता बनी हैं और बहुत ही अच्छी बनी हैं। इनकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी है। आप इन्हें ज़रूर बनाइए। कचौरियों को हम मीठी चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ, टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। कचौरियों को बनाइए और गरम गरम खाइए और मुझे बताइए कि कचौरियाँ कैसी बनी हैं। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, धन्यवाद।